अमृतसर सन वैली पब्लिक स्कूल में अर्थ डे के उपलक्ष्य में पेंटिंग कंपटीशन रखा गया। इस दौरान बच्चों ने सुंदर सुंदर अर्थ की पेंटिंग बनाई। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक करना था। स्कूल की प्रिंसिपल चांद पुष्करना ने विद्यार्थियों को पर्यावरण संरक्षण की जानकारी दी। तो अर्थ डे को पोल्यूशन फ्री और सुंदर बनाने के लिए आज बच्चों ने ऑन द स्पॉट पेंटिंग कंपटीशन किया। इनका सपना है धरती को स्वर्ग बनाना है। माँ हमें खाने को अन्न देती है, रहने को घर देती है, पहनने को कपड़े देती है। उस धरती माँ की रक्षा हम सब ने करनी है।